तो फाइनली अपने लाइफ का पहला राइड समझ सकते हो इसको। इससे पहले भी राइड करा है लेकिन ऐसा कुछ प्रॉपर टाइप का राइड नहीं करा। उसमें एक बाइक गाड़ी जाती थी जिसमें सामान गया था। अभी प्रॉपर जो बाइक राइड है वो कर रहा हूँ। उस टाइम खुद की बाइक भी नहीं थी, दोस्त के बाइक से करा था। अभी ये तो अपना गाड़ी है। जय हनुमान, जय माता दी, जय विश्वकर्मा देव। अभी शुरू करते हैं राइड। चल भाई, सेफ राइड। भाई मज़ा सा आ रहा है। तो अभी निकल चुके हैं। घड़ी भूल गया। कुछ ना कुछ तो भूलता ही हूँ मैं हर ट्रिप पे। इस ट्रिप पे भी भूल गया घड़ी। आवाज़ कैसा रहा पता नहीं, शायद थोड़ा सा कैमरा टेढ़ा लग रहा है, पता नहीं क्यों। कैसा लग रहा है भाई फर्स्ट टाइम राइड? तेरा तो फर्स्ट टाइम है ना? किधर जाना है? अरे इंडिकेटर लेफ्ट का जला रखा है। पापा कहीं पड़ी हो तुम? आया आवाज़ आ रहा है? चल मैप लगा दे। हाँ गाना बजता है, ठीक है। ग्लव्स पहन के थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा अभी, नया ग्लव्स है ना। फिर आधे एक घंटे में फिर वो कंफर्टेबल हो जाएगा। थोड़ा सा इशू, ज़्यादा नहीं। और ये कवर लगा है मीटर पे, क्लियर ही दिख रहा है, ऐसा कुछ ख़राब दिख नहीं रहा है। वाटर प्रूफ तो हो गया है मीटर। कल धुलवाया था बाइक ना, कोई एक बूंद पानी नहीं गया अंदर। बस मेरा कॉन्फिडेंस थोड़ा सा लो है आगे वाला टायर पे। सब देख के बोल लोगा राइडर लोग जा रहा है राइड पे लद्दाख, लेकिन हम जा रहे हैं मसूरी सीधा। लेफ्ट रख राइट, ओके। ले लिया लेफ्ट, अभी ले लिया राइट। गाड़ी आ रहा है देख के। कॉल आ रहा है किसी का मेरे पास। बहुत ट्रैफिक है भाई, और क्या वीडियो आ रहा है पता नहीं। थोड़ा सा कैमरा टेढ़ा भी लग रहा है, उसको भी सीधा करना पड़ेगा। कहीं रुकेंगे खाने के लिए तब वो चीज़ सीधा करेंगे। और बस ये ट्रैफिक से निकल जाए पहले, उसके बाद मतलब सिटी से निकल जाए, फिर अच्छे से ब्लॉक करेंगे। और तब तक थोड़ा खींचते हैं सिटी से निकल के नीचे। तेरा डबल इंडिकेटर चल रहा है, करिए स्टार्ट नहीं। अच्छा न्यूट्रल। नहीं वही, हाँ फिर वही कभी कभी आ रहा है कभी कभी जा रहा है। मुझे कहीं पे कोई पिन ढीला होगा, या तो वहाँ पे WD-40 मारना पड़ेगा। स्विच होता है ना, टाइम के बाद सूख जाता है ना। देख ऑटो वाला घना चौधरी बन रहा है। अरे खुदा, एक पानी की बोतल देना, एक वाला एक एनर्जी ड्रिंक मिले। हाँ पानी की एनर्जी ड्रिंक मिले, और एक नॉन स्टॉप दे दो। ठंडा होगा? हाँ ठंडा है ना। ये थोड़ा सा हीट हो जाता है फ़ोन ना, तो वो हो जाता है ऐसा, तो उसको ठीक कराना पड़ेगा। मेरा चाबी? हाँ भैया जाऊँगा। अभी तो छुट्टी नहीं है ना, मेन तो छुट्टी की प्रॉब्लम हो जाती है। हाँ छुट्टी मिल जाएगी 5 दिन की भी, तो फिर कहीं भी निकल जाऊँ, वही दिक्कत है। ठीक है भैया। चल भाई, जय हनुमान, जय श्री राम, जय माता दी। चल
जय माता दी। बोल। हाँ अभी तो धीरे ही बोल रहा हूँ काफ़ी। तो गाइज ये जो रोड है स्ट्रेच पता नहीं ऑलमोस्ट कितने किलोमीटर, 13 किलोमीटर से ये ऐसा ही रोड है कसम से भाई। मतलब सिंगल लेन है और चले जा रहे चले जा रहे चले जा रहे चले जा रहे बस चले ही जा रहे हैं। रोड काफ़ी अच्छा है देखा जाए तो, मतलब ठीक है, कहीं कहीं पे पैचेस है, कहीं कहीं पे गड्ढे हैं थोड़ा सा, बट ओवरऑल सही है, चलेगा। एक्सप्रेसवे पे वो बाइक अलाउ नहीं होगा, बस गाड़ी अलाउ होगा, इसीलिए हमको ये रोड दिखाया गूगल मैप ने। और हम काफ़ी न्यू हैं, काफ़ी क्या पूरा ही न्यू है इन रोडों पे, इन वादियों में। अभी तो वादी शुरू नहीं हुआ है, अब शुरू होगा धीरे धीरे। और आप देख रहे होंगे कि जीन्स में है, ये टी शर्ट है, बट अंदर जो है आर्मर है, नी गार्ड है, एल्बो गार्ड है, सब लग रखा है। और जूते भी मैंने वाइल्ड क्राफ्ट का ट्रेक शूज़ लिए, तब तक चल जाएगा काम, बाद में धीरे धीरे सब लूँगा जैसे जैसे थोड़ा सा लक्ष्मी माता का कृपा होगा वैसे क्या प्रियांशु, सही बात है ना, एक ही जगह चोट खा जाते हैं पैसे दिल तो बहुत बड़ा है, पैसे नहीं है देखो आगे जा रहा है ब्रेकर, 1 2 3 4 5 6 7 हम साथ। अरे पुराना हुंडई वेन्यू नहीं वरना हाँ जेठा, तुम तो मेरा प्रीमियम सब्सक्रिप्शन ले लिया है, ब्लॉग होते हुए तुम्हें पता चल रहा है ब्लॉग में क्या क्या होगा। थोड़ा सा टेढ़ा दिख रहा होगा आपको, अभी टाइम नहीं मिला कि सीधा करूँ, और वाइड एंगल अल्ट्रा वाइड पे कर रखा है। तो आप लोग कमेंट में मुझे बताना, फर्स्ट ब्लॉग है मेरा मोटर ब्लॉग, तो धीरे धीरे वो सही होता है। आवाज़ का भी बताना कैसा आ रहा है, नॉइज़ कैंसिलेशन, ये ब्लॉग थोड़ा सा मैनेज कर लेना, और मुझे बस कमेंट में बताना क्या क्या चेंज करना चाहिए इसी चीज़ में। मतलब मैं कुछ अलग से खर्चा नहीं करना चाहता, मेरे पास DJI का माइक मिनी 2 है और Action 4 है, इसके साथ मैं कैसे क्या रिकॉर्ड कर सकता हूँ, सेटिंग वेटिंग कुछ आपको पता हो तो मुझे बताना। और हम लोग इंटरकॉम पे कनेक्ट नहीं है, हम लोग के पास नॉर्मल ब्लूटूथ टाइप का डिवाइस है, ठीक है। तो वो डिवाइस से हम लोग बाय व्हाट्सएप कॉल कनेक्ट है एक दूसरे से, काइंड ऑफ इंटरकॉम वाला काम कर रहा है। लेकिन जहाँ तक नेटवर्क है वहाँ तक, जहाँ पर नेटवर्क प्रॉब्लम होगा फिर तो डिस्कनेक्ट हो जाएंगे, फिर इशारों में बात चलेगी। अभी फ़िलहाल हम लोग कनेक्ट है, धीरे धीरे जैसे जैसे आएगा फिर हम लोग अपग्रेड करेंगे थोड़ा। इंटरकॉम पे सेना का देख रखा है, 14,000 प्राइस है उसका, C20 है सेना का, या तो ब्लू आर्मर का C20 या तो सेना का C20, दोनों में से कोई एक लेंगे, पहले देख रहे। तो भाई काफ़ी टाइम से चल रहा है इसी रोड में, ऑलमोस्ट 30 किलोमीटर से इसी रोड में चल रहा है, पता नहीं ये रोड कब ख़त्म होगा। सिंगल लेन है, मतलब इधर से गाड़ी आ भी रहा है और जा भी रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाना पड़ा है काफ़ी टाइम। और बीच बीच में घर वर भी आ रहा है, बीच में 2 जगह बंदर भी क्रॉस कर रहे थे, और यहाँ पे कुछ बस्ती सा है, मतलब घर वर सा है ना, तो इधर बकरी वकरी भी क्रॉस कर रहे हैं। काफ़ी ब्रेकर भी है, देखो ब्रेकर दिखा भी नहीं ब्रेकर दिखा ही नहीं भाई एकदम ब्रेकर नहीं दिखा भाई साला, फिर ब्रेकर है देख के पूरा यहाँ पे भी ब्रेकर है, वही तो कुछ वाइट बोर्ड कुछ देता भाई, क्या ब्रेकर है। क्या ही एक्सपेक्ट करोगे ये सब रोड में, रोड बना दिया वही काफ़ी है। वो गुरीनाल इश्क मीठा, जी वैगनर से आगे हो जा, फिर रोड पूरा खाली मिलेगा कुछ दूर। बंदर फिर रोड क्रॉस कर रहा है भाई, बंदर ही बंदर है भाई, एक बंदर इधर एक बंदर पीछे क्लासिक पे और बाकी बंदर सीधा। कितना सीधा है बे, देख रहे
आगे जा, सामने वो जा रहा है मच्छर भगाने वाली गाड़ी, धुआं धुआं। सही है भाई, तेरा बैग तो जैसे का तैसे है। अबे तेरा इको पे चल रहा है या फिर इको पे नहीं चल रहा है? बोलता मेरा तो इको पे चल रहा है अभी भी। तेरा क्या इको पे चल रहा है या फिर इको हट गया है? काटा नहीं गिरा। मेरा लगभग 44 किलोमीटर हो गया होगा, 50 किलोमीटर हो गया होगा आई गेस। मैंने जब स्टार्ट किया था तब से 35 है, उससे पहले हम लोग शायद 15 किलोमीटर चले होंगे। कितना का माइलेज दे रहा है भाई? मेरा 50 का माइलेज दे रहा है क्या? भाई मोड़ पे ओवरटेक कर रहा है, गाड़ी वाला गधा है क्या? मोड़ पे ओवरटेक ना करना चाहिए। अरे बाइकर्स आ रहे भाई, पाजी पाजी सब पाजी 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 का पूरा बाइकर का काफिला आ रहा है, पाजी का काफिला। हम लोग पंजाब आ गए क्या? हाँ सरदार जी, बहुत सारे सरदार जी है भाई, हम तो बोले सरदार जी का काफिला जा रहा है। इधर स्ट्रेट जाना है क्या प्रियांशु? देख मैप देख। लेकिन अच्छा है, हाईवे से भाई अच्छा यही रोड है, कम से कम कुछ तो दिख रहा है आसपास। कभी बंदर दिख रहे हैं, कभी नेवला दिख रहा है, कभी ऐसे गाछ पेड़ वेड़ दिख रहा है, कभी कोई गधा लोग दिख जा रहा है। द गॉड प्लेस रिजॉर्ट, ओके गॉड प्लेस रिजॉर्ट है भाई यहाँ पे। पंचर किट नहीं लिए हैं भाई, हम सोचे ले ऑर्डर करें, फिर भूल गए लास्ट मौके पे भी। याद था, नहाते नहाते टाइम याद आ गया था। कोई बात नहीं, आगे ले लेंगे, मिल जाएगा कहीं ना कहीं। और पैचेज है काफ़ी देख के ना। स्लो कर लो, खींच लो। आगे वाला चक्कर का हवा देख तो ठीक है ना, क्योंकि उछाल रहा है काफ़ी। उछाल कह रहा है इतना। मेरा पेट निकल रहा है भाई, ब्लॉक खराब हो जा रहा है मेरा। पेट निकल के गड़बड़ है रे बाबा। ठंडा पानी है काफी, तो मजा आ रहा है, बहुत मजा आया। ठंडा ठंडा पानी गिर गया भाई देख। एक जगह रुके हुए हैं, बाइक यहाँ लगा दिया है आराम से, और यहाँ पे हम लोग खा रहे हैं कुछ फ्रूट सलाद है मसाला वाला, और साथ में सिकंजी। चलो लाइट टू लाइट खाते हैं ताकि नींद ना आए, है ना? जो सोने में एक्सपर्ट है। कैसा लगा? कैसा लगा? रिएक्शन दे दे। बोलो ये के सामने रिएक्शन दे रहा ना, बता रहा है कैसा लगा। साथ में है ये सिकंजी पुदीने का पानी वाला, और ये अपना, और ये भी आ गया है। पिएगा भाई? गिर गया, अरे। अच्छा है, देखते हैं कैसा टेस्ट। रिफ्रेशिंग तो है, मच नीडेड। मीठा भी नहीं है, अच्छा है। सीधा है। चलो भैया, रास्ता बहुत बढ़िया है ना इधर का। चलो पुलिस ही खड़े यहाँ पे, पुलिस ही। हाँ अभी तक तो बारिश हुआ नहीं, लेकिन भाई एक चीज़ गलती कर दिया, रेनकोट अंदर है ना बैग में, निकालने में तो लग जाएगा दिन। काफ़ी अच्छा सा नज़ारा है, थोड़ा सा आपको टेढ़ा दिख रहा है, वो मैं एडिटिंग में सही कर दूंगा हल्का जूम करके, क्योंकि माउंट सीधा करने का मौका ही ना मिला हमें। मौका मिलता तो माउंट सीधा कर देते। काफ़ी अच्छा है। अरे यूपी तेरा याद आ गया भाई, तेरा गाड़ी भाई यूपी नंबर हो गया भाई, यूपी।
मेरे दोस्त का भी गाड़ी सेम है, तो वही बोला यूं भी तेरा याद आ गया। वो भी तो ब्लॉग देखेगा ना। फाइनली हम पहुंच गए हैं अब थोड़े अच्छे रोड पे, 4 लाइन NH है ये। देखते कितने किलोमीटर तक ये रोड जाता है। क्या बोल रहा है? बस इतना ही दूर का था। अरे यार गाइस, अभी मैं खुश हो गया था कि NH मिला। अभी तो खींचेंगे, आराम से कवर हो जाएगा टाइम। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, सह लेंगे हम। ये देखो गाइस, थोड़ा थोड़ा सा माहौल चेंज हो रहा है अब। अभी मैप तो प्रियांशु के पास है, अभी वो गाइड करेगा हमको कि थोड़ा सा मुड़ना है शायद। ये देखो पानी, गेट बंद करके रखा है ना, पानी का थोड़ा सा फ्लो तेज दिख रहा है। अभी अपने को फिर से स्ट्रेट ही जाना है ना यहाँ से भी। यहाँ पे देखो, रुक के आप कुछ पी भी सकते हो, और एक एम्बुलेंस भी खड़ी है यहाँ पे। आई गेस हाईवे के लिए ही होगी, सेफ्टी के लिए। अच्छा है। अब धीरे धीरे बम जो है वो दर्द देना शुरू हुआ है। एकदम हल्का सा शुरू हुआ है बम में, थोड़ा सा चुभन और कमर भी। हम मेरा ना मेन दिक्कत है ना, हम कमर टेढ़ा करके रखते हैं ना, तो वो थोड़ा सा पेन हो जाता है। हम ना वो लेंगे, फीडो का देखे थे एक स्ट्रेट करने वाला एम्बुलेंस। पता है हेलमेट का वाइज़र बंद करना क्यों ज़रूरी है? अभी एक कीड़ा आया सीधे मेरे आँख पे पास आके लगा। मतलब वाइज़र था, वाइज़र पे लगा, लेकिन वाइज़र नहीं था, डायरेक्ट आँख पे लगता है, एक्यूरेट वही जगह पे लगा। कीड़ा पूरा छिपटा हो गया, मतलब पूरा पिछक गया। यहाँ पे थोड़ा आप कहीं रुकेंगे, इसको क्लीन करेंगे। इसीलिए बोलता हूँ हमेशा वाइज़र बंद करके हेलमेट पहन के चलाओ हाईवे पे। मेरे पास 72 लीटर का वो ट्रेक बैग होता है, मैंने उसमें कपड़े डाल के पीछे बांध रखा है। उसमें सारे ठंडे के कपड़े हैं। तो रुक गए लेफ्ट में थोड़ा बम को रेस्ट देने के लिए। क्या भाई, बम में रेस्ट नहीं हो रहा है। कैसा लग रहा है फर्स्ट राइड? मजा आ रहा है? दर्द दे रहा हूँ। बम तो दर्द देगा ही भाई। चल पानी वानी पीते। चाय पिएगा? चाय आओ। हाँ, देखते क्या क्या है यहाँ पे। यो अभी लगता है भाई अच्छा नी गार्ड बचा लिया भाई। देख के क्रॉस करना, देखे इसमें नी लगा, नी गार्ड था, बच गया। अभी रुके हैं एक जगह, चाय और पकौड़ा खा रहे हैं, साथ में चटनी भी है। कैसा लग रहा है भाई? बहुत सही स्वाद। एक्शन कैमरा लगा दिए चार्ज पे। बाकी बाइक इधर पार्क है। पकौड़ा अच्छा बना है ना, चाय भी अच्छा था, थोड़ा सा मक्खी वक्की है। अभी तक सब सही है। थोड़ा सा गर्मी लग रहा है जब रुक रहे हैं, जब चल रहे तब गर्मी नहीं पता चल रहा है ना। मस्त, ज़्यादा नहीं खाएंगे तो नींद आएगा, और तेल भी है तो ज़्यादा नहीं खाएंगे। थोड़ा सा लिए थे हम लोग। चीयर्स। तो अभी थर्ड ब्रेक हुआ हमारा। जहाँ पे जरूरत पड़ रहा है ब्रेक ले रहे हैं। ऐसा कुछ रस नहीं है कि एकदम जल्दी पहुँचना है, जल्दी पहुँचना है। मज़ा मेन क्या है, मज़ा लेना है, तो मज़ा लेते लेते जा रहे हैं अपन। और अभी भी ऐसा ही रोड है, स्टार्टिंग से अभी तक ऐसा ही रोड है। ऑलमोस्ट 109, 110, 120 किलोमीटर चल चुके हम लोग। 110 अभी यहाँ पे दिखा रहा है, और उस टाइम 15 पकड़ लो, 125 किलोमीटर कवर कर चुके हम लोग। निकले थे हम लोग अराउंड, कितना बजे निकले थे भाई? 12 बजे निकले थे। अभी टाइम हो रहा है, अभी 12 बज रहे हैं। इसमें टाइम क्या हो रहा है प्रियांशु? ये देखो हम आ गए हैं थोड़ा सा बंजर सा जगह। देखो कहीं कुछ नहीं दिख रहा, सामने घर वर दिख रहा है दूर में। यहाँ पे पेड़ ये सूखा पड़ा है, इसका यूज कर सकते हैं। अब तो होगा नहीं शायद, जलावन का ही काम है। हाँ स्कॉर्पियो आ रहा है, स्कॉर्पियो BH नंबर स्कॉर्पियो आ रहा है। तो
अभी ऐसे जगह पहुँचे, देखो पानी जो है ना गंगा में, ये शायद गंगा ही है, पूरा ऊपर तक भर रखा है, मतलब होता है ना पूरा एज तक ऑलमोस्ट भर रखा है। और सामने डैम खोल कर रखा है, एकदम ज़ोर से पानी आ रहा है, पूरा ऑलमोस्ट ऊपर तक भर रखा है, मतलब आगे बारिश ज़रूर हो रही है ऊपर, तभी भर रखा है पानी। और ये देखो एरिया पूरा सन्नाटा, कहीं घर नहीं कहीं कुछ नहीं, पूरा खाली एरिया ये। तो ये सब इस सब रास्ते में क्या है ना, रात में आना फॉग लैम्प बहुत ज़रूरी है। बिना फॉग लाइट का रात में इस रोड पे आप ट्रैवल कर नहीं सकते। हम लोग भी जब निकलेंगे देहरादून से सुबह ही निकल लेंगे, क्योंकि ये पैच जो है वो रात में करने लायक नहीं है बिना फॉग लैम्प का, और हम दोनों में फॉग लैम्प नहीं है। तो अभी बैठे थे हम लोग खाने के लिए, आलू का पराठा खाएं पूरा, और एक एनर्जी ड्रिंक पिए है, अमूल कूल पिया है, और अपना बाइक दोनों खड़ा है, पिए रहा मैं पसीने से लथपथ, गर्मी लग रहा है, बाइक चल रहा है, अच्छा लग रहा है, बाइक गर्मी लग रहा है। क्या था यहाँ पे एक टोल प्लाजा है, दिल्ली देहरादून टोल प्लाजा ऐसा कुछ नाम है लिखा हुआ था, वहाँ पे उसको पार करते ही रुके, जस्ट पार करते ही आपको दिखेगा, ये काफ़ी अच्छा सा देख लो, स्टेप को दिखेगा, काफ़ी अच्छा सा लगा। और बैकग्राउंड में म्यूज़िक चल रहा है, कॉपीराइट आ जाएगा इसलिए बंद करता हूँ। बाल देखो काफ़ी लेट हो गया है, अभी रेडी होंगे और नहीं इसको लगा, नहीं नहीं छोड़, सुनना मेरा बाइक थोड़ा सीधा कर, तो बाइक सीधा कर, तो मेरा रख तो उसको, सीधा कर तो। ठीक है ठीक है। जय माता दी, जय हनुमान। भाई दोनों तरफ पहाड़े, बीच में रोड, भाई काम तो किया है भाई, इतना सही रोड भाई, बहुत सही रोड है, एक्चुअली में रोड सही है। फेंसिंग भी है यहाँ पे, साउंड प्रूफिंग लगा रखा है दोनों साइड। सामने ग्रीन ग्रीन सा दिख रहा है, ये क्या है ना, जब हाई बीम होता है ना तो सामने प्रॉब्लम ना, इसलिए ग्रीन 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 सा लगा रखा है। और वहाँ पे रिफ्लेक्टर भी है, काफ़ी सही काम किया है भाई हर कुछ। कौन बोलता है यार काम नहीं हुआ है, कौन बोलता है, ये सब एक्चुअली में 2014 से पहले या फिर 2014, 15, 16 तक नहीं देखा था। सही बताओ, मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ, मधुबनी वो है डिस्ट्रिक्ट मेरा। वहाँ से पहले पटना जाने में ना भाई सोचना पड़ता था 1000 बार, बाई रोड, बाई ट्रेन भी। मतलब ट्रेन की इतनी गंदी हालत थी ना, पटरियों पे पॉटी पड़ी है, पटरी पे लिटरली स्मेल आ रहा है, ट्रेन साफ़ नहीं है, या बाई रोड जाओ बाई ट्रेन जाओ, बहुत हालत ख़राब था। मतलब सच्ची बता रहा हूँ, आप पूछ लेना जो उधर रहता था, जो तुम्हारे चाचा दादा कोई भी दादू कोई भी हो ना, आप उनसे पूछना जो उस टाइम पे रह चुके हैं, अगर ट्रैवल कर चुके हैं मधुबनी से पटना, कि मैं बाहर का तो नहीं देखा, मैं जहाँ का देखा बचपन से वो बता रहा हूँ। अभी आप सुबह पटना, शाम को फिर मधुबनी, ऐसे हो सकते हैं। इतना सही रोड भी है, ट्रेन भी इतना सही कर दिया अभी। मैं लगभग 2009-8 से ट्रैवल कर रहा हूँ ट्रेन में। उस टाइम बच्चा था, स्कूल में था, तो उस टाइम तो मम्मी के साथ ट्रैवल करता तब से, और 2016-17 मतलब पूरा ट्रांसफॉर्मेशन देखा है। और 2014 में मैं रांची गया था अकेले रहने, उस टाइम भी मैंने देखा है ट्रेन की हालत ख़राब। मतलब आप स्लीपर में जा ही नहीं सकते हो अगर आपको आदत नहीं है तो। एसी छोड़ के, एसी में भी स्लीपर वाली हालत थी। अब काफ़ी सुधरा है, मतलब 100% नहीं बोलूँगा, बट पहले के देखे कंपेयर में तो 80% 90% ट्रेनें सुधरी है, टाइमली भी है। पहले 5 घंटे 6 घंटे कॉमन था, बहुत कॉमन था। अब तो भाई बहुत मुश्किल से स्पेशल ट्रेन ही इतनी लेट होती है। साथ में रोड है भाई, ये देख लो, आपके सामने एग्जांपल है, पूरा प्योर एग्जांपल है आपके सामने। मतलब मैं देख रहा हूँ ऐसा रोड, सही बताऊँ पहली बार देखा था, मुंबई में देखा था, दूसरा देखा था मैंने, कहाँ गया था, कोलकाता भी देख रखा है, लेकिन ऐसे एरिया में ऐसा रोड भाई सपना हुआ करता था। काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल नहीं किया, जितना भी किया उसके हिसाब से बता रहा हूँ। बहुत हो गई ज्ञान वाले बातें
बोर हो गए तुम लोग छोड़ दोगे अभी चैनल देखना, जानते यार कम से कम छोड़ के जा रहे हो, एटलीस्ट सब्सक्राइब दबा के जाना प्लीज़, बहुत ज़रूरी है सपोर्ट की। फिर रॉ एकदम रॉ व्लॉग में रखूँगा, जितना रॉ हो सके, जितना सब कुछ हो सके सब मैं रखूँगा, प्रॉब्लम्स नहीं प्रॉब्लम्स सब, बस एक सपोर्ट की ज़रूरत है और कुछ नहीं। ये देखो यहाँ भी बना रखा है, लैंडस्लाइड हो उसके लिए सेफ्टी के लिए है, प्लस पानी भी निकल सकता है यहाँ से। नाइस, पेड़ वेड़ तो है। ये क्या हो रहा है दीदी, स्कूटी सीख रहे हो इस रोड में हैं? पहला टर्नल मैं क्रॉस करने जा रहा हूँ बाइक से, ट्रेन से तो करिए, बाइक से करने जा रहा हूँ फर्स्ट टाइम। ये छोटी सी है, ये बड़ा सा टर्नल चाहिए था। नाइस, देख पा रहे हो गाइस, भाई सही में निकलो निकलो घर से निकलो। हाँ सही बता रहा हूँ, घर से निकलो गाइस, घर से निकलो, मत देखो वीडियो निकल लो। सॉरी मैं बिगाड़ रहा हूँ अंकल आंटी आपके बच्चों को, लेकिन द मोर आपका बच्चा ट्रैवल द मोर बच्चा आपका मेच्योर होंगे। इंग्लिश ओपी इन चैट, आई मीन कमेंट। ओ ठंडा ठंडा, नाइस, ठंडा ठंडा हो रहा है अभी, फॉग एरिया। हाँ अभी कुछ अलग सा फीलिंग हो रहा है, हवा चल रहा है, काफ़ी तेज़ हो गया हवा। देखो लाइन स्लाइड हो रखा है हल्का सा, और इधर से सेव कर रखा है। नाइस। दीदी क्या कर रहे हो? अरे क्या कर रहे हो आंटी? 200 किलोमीटर कंप्लीट, किलोमीटर कितना फंबल कर रहा हूँ मैं, किलोमीटर बोल रहा हूँ किलोमीटर को। सही है, माइक ऑन है ना, पता चला मैं बकबक कर रहा हूँ, माइक ऑफ हो। होता है ऐसा होता है, काफ़ी टाइम बहुत लोगों के साथ हुआ है। मैं क्या हूँ, अब फील आ रहा है पहाड़ों की। वाओ नाइस। भाई 4 साल 5 साल से मैंने ये ड्रीम देख रखी है, सोच रखी है ये करूँगा वहाँ जाऊँगा, आज वो ड्रीम का शुरुआत लग रहा है हो चुका है। डिले भैडी, इसी से मैंने सामान हैदराबाद से दिल्ली शिफ्ट करवाया था, काफ़ी कम पैसे में करते हैं और इनका ऐप भी है, तो आप ट्रैक कर सकते हो कहाँ पे आपका सामान है। अच्छा है, प्रमोशन हो गया फ्री में। मेरे प्रमोशन से क्या ही होने वाला, भी कितने ही 5-10 सब्सक्राइबर है, 5-10 व्यू हो, वो भी अपने लोग। पेट्रोल डलवा तो अभी तो है काफ़ी, बट ऊपर चढ़ने से पहले एक बार फुल करवा लेता हूँ। कार्ड हो जाएगा ना? $4.72 लीटर, 4.72 लीटर पेट्रोल डलवा लिया दोनों बाइक में। मेरे में बहुत कम लगा, मुझे बिलीव नहीं हो रहा इतना कम कैसे लगा। यहाँ पे पावर था यार, शिट, क्या बोलूँ, किस्मत गांडू है। मैं भी गांडू हूँ। तो अभी हम लोग पहुँच चुके हैं पहाड़ों पे, अब पहाड़ वाला रास्ता शुरू हो गया है। बीच में क्या होता है ना, मेरी गाड़ी की लाइट नहीं जल रही थी, वाइट लाइट थी, तो पता नहीं वहाँ पे लगवा रखा था, क्या कनेक्शन में प्रॉब्लम आया, जल नहीं रही थी। उसने क्या किया था ना कि इस गाड़ी स्टार्ट हो, कहानी बड़ी कहानी में छोड़ो, ये क्या बताओ, पहाड़ का नज़ारा लो। बस ये है कि वापस से हेलोजन लाइट लगा दिया, अच्छा हुआ लेके आया था, मुझे डॉट हो ही रहा था, और लगा दिया, मज़ा आ गया, खुद से लगाया। तो अब क्या है, गाड़ी स्टार्ट करने पर लाइट जलती है, पहले उसने क्या किया था, इग्निशन ऑन करते ही लाइट जल जाती थी, मैंने वापस ओरिजिनल जैसा कर दिया। घर जाके फिगर आउट करेंगे क्या करना है एलईडी लाइट के साथ, कैसे कनेक्शन करना है, वो सब छोड़ो, लो पहाड़ के मज़े, वादियों का मज़ा। आ चुके हैं पहाड़ पे, यहाँ पे बहुत सिंसियरली गाड़ी चलाना होता है, अपने लेन से नहीं जाना होता है आगे, बट मैं जा गया, थोड़ा सा चलते हैं। अगर जाम नहीं है, सामने गाड़ी नहीं आ रहा है, तो आप बाइक से हो तो सेफ देख के निकल जाओ,
नहीं तो पीछे लगे रहो, जैसे अभी ट्रैफिक है मैं पीछे लगा हुआ हूँ, हल्का सा दिखेगा सेफ फिर मैं निकल लूँगा। तो अभी ये देखो पहाड़ का रास्ता काफ़ी सही है, काफ़ी मस्त है। यहाँ पे इंजन ब्रेकिंग काम आता है उतरने टाइम, मतलब इंजन ब्रेकिंग कुछ नहीं है, बस आप इंजन ब्रेकिंग कुछ नहीं है, बस क्या करना है क्लच छोड़ देना है, एक्सीलेटर नहीं लेना, मतलब क्लच नहीं लेना है और एक्सीलेटर नहीं लेना है गाड़ी जब मूव होता हो। जैसे ही थोड़ा वाइब्रेशन हो, धक्का लगे तो क्लच दबा दो, वो होती है नॉर्मल इंजन ब्रेकिंग स्लो में, मतलब स्लोप पे। ऐसा ना है कि आप गियर डाउन कर रहे हो, ये नहीं होता है, गियर डाउन करना नहीं होता है, सिर्फ इंजन पे जोर पड़ती है। इंजन ब्रेकिंग सिंपल क्या होता है कि आपने, अरे भाई नीचे देखो भाई, आ गए पहाड़, है ना, दिखा दिया पहाड़ मैंने आपको, मानसून में पहाड़ आ गए। ये देखो काफ़ी लोग आ रखे, मतलब काफ़ी भीड़ है। सच बोलूँ मुझे भीड़ भाड़ पसंद नहीं है। मैं मतलब जब दार्जिलिंग गया था वहाँ भी हमने आउटस्कर्ट में रहा था, लाइक दूर थोड़ा, मतलब दार्जिलिंग सिटी से दूर। बादामटन टी गार्डन नाम याद हो गया, इतना अच्छा लगा मुझे। वहाँ पे एक टी का गार्डन है, बहुत महंगा टी मिलता है, बादामटन नाम है कंपनी का, कंपनी के नाम पे ही जगह का नाम बन गया था। कैफ़े, नज़ारे, नाइस। ठंडा लग रहा है थोड़ा थोड़ा, मतलब ठंडा नहीं लग रहा, मतलब हवा चल रही है, पसीना है ना अंदर टी शर्ट में, तो जब बाइक चला रहे हवा लग रहा है ना, तो वो ठंडक ठंडक सी लग रही है। काफ़ी सही है, मज़ा आ रहा है। आपको कैमरा में लग रहा है काफ़ी नैरो रोड है, बट ऐसा नहीं है। एक्चुअली में अल्ट्रा वाइड में रिकॉर्ड हो रहा है तो नैरो दिख रहा होगा, बट काफ़ी वाइड है। मेरा डीपर ही है, ठीक है। लो बीम में चल रहा हूँ मैं, लाइट कुछ है ही नहीं। अब नेक्स्ट राइड से पहले क्या है ना कि मेरे को वो लगाना पड़ेगा, क्या बोलते हैं इसको, ऑक्सिलरी लाइट, फॉग लाइट, जो भी बोल लो वो लगाना पड़ेगा। और ट्राई करूँगा डिटैचेबल लूँ, ताकि क्या है ना कि उसको निकाल सकूँ बाद में, मतलब सिटी में जब रहे, क्योंकि भैया ज़्यादा चलाती है बाइक, मतलब मेरी बाइक आने के बाद भैया ही चलाएंगे इसको मैक्सिमम। तो डिटैचेबल लगाऊंगा ताकि सिटी में जब वो निकाल लो, जब राइड पे जाओ उसको लगा लो। आइए, डिटैचेबल लाइट नहीं आती एक्चुअली, वो जो जिसमें लाइट लगती है ना क्लैम्प, वो आती है डिटैचेबल। सिंपल होता है, देख रखा काफ़ी वीडियो। अभी जाके फिगर आउट करूँगा कैसे क्या करना है, और सस्ती लाइट लगाऊंगा, ज़्यादा वाट क्योंकि बाइक पे लोड नहीं पड़नी चाहिए। मैक्स टू मैक्स 70 वाट का लगाऊंगा। और ये जो लाइट है इसको कर दूंगा स्विच, या तो इसमें लगा दूंगा सस्ती लाइट, मतलब सस्ती मतलब कम वाट की, 20 वाट की, 60 120 वाट हो जाएगा, 120 10 130 वाट हो जाएगा, 130 वाट। और 150 वाट इसका अल्टरनेटर जनरेट करता है बाइक का। अपन आ गए हैं पहाड़ पे, देखो कितना घुमाव रास्ता है, मस्त कर्व है पूरा रास्ता, टाटा कर्व है रास्ता वूहू, पहाड़ पहाड़ और मैं, गहरा कनेक्शन है गाइस, नहीं समझोगे मेरी फीलिंग। इन चीज़ों के लिए काफ़ी वेट किया है, पेशेंटली, बहुत पेशेंटली वेट किया है। अगर जिद करता घर पे तो काफ़ी पहले कर लेता, बट बहुत पेशेंटली वेट किया, बहुत पेशेंटली, मतलब बहुत खुद को कंट्रोल किया, बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया खुद को बहुत रोका, समझाया। बट आज फाइनली, लेट ही सही, बट अपना ड्रीम। भाई इंडिकेटर तो दे दे, क्या कर रहे हो पाजी, क्यों? हाँ दे दो, ऑनलाइन हो जाएगा। ये क्यूआर तो लगा हुआ है, कैश नहीं है जी। आप अपने पे ले लो, आप दे देना। नहीं फिर तो आप अपने पे ले लो, आप कैश दे देना। किसी के पास नहीं है, ठीक है, वापस टाइम दे देता हूँ मैं।
पैसा नहीं लगा यहाँ पे, टैक्स टोल टैक्स ऐसा कुछ है, 24 रुपये 2 बाइक का। बट हमारे पास कैश नहीं था और 8 बजने को है, तो उन्होंने बोला चले जाओ, अभी तो ऑनलाइन वाला बंद हो चुका है सीन। ठीक है, अच्छे लोग मिल जाते हैं हमेशा। थोड़ी रिक्वेस्ट करी, उन्होंने बोला ठीक है चले जाओ। मैं बोला ओके ठीक है भैया, थैंक यू। AQI 200-300, यहाँ पे AQI 2-3 है। बताओ जनाब। अरे गियर में प्रॉब्लम हो रहा है, फर्स्ट गियर है लग रहा है कि थर्ड गियर पे है, बस सेकेंड गियर है लग रहा है थर्ड फोर्थ गियर पे है। वो हाइट है ना, वाह नीचे पूरा सिटी दिख रहा है। बट अभी डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है गाइस, बहुत कर्व है रोड। हाँ ठंडी ठंडी हवा लगना शुरू हो गई है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। द वेदर आई वांट, द प्लेस आई वांट, द पहाड़ आई वांट। ये देखो लाइटें, ये देखो गलियाँ, ये देखो चौराहा, ये देखो भैया स्कूटी से जा रहे हैं, ये देखो मैं ऊपर चढ़ रहा हूँ, ये देखो गाड़ियाँ खड़ी हैं, ये देखो 2 बंदे जा रहे हैं, ये देखो एक अंकल कान खुजला रहे हैं, ये देखो एक भैया बिना हेलमेट के जा रहे हैं, ये देखो एक स्वैग में भैया जा रहे हैं ब्लैक कलर का टी शर्ट पहन के, ये देखो भैया को मैंने ओवरटेक कर लिया लेकिन नहीं करना चाहिए, ये देखो आंटी पर्स लेके जा रही है वाइट वाला, ये देखो स्कूल जोन है, इतना ऊपर स्कूल है, ये देखो MH का गाड़ी है, महाराष्ट्र से आए हैं, ये देखो हमको और ऊपर चढ़ना है, ये देखो मैं स्ट्रगल कर रहा हूँ, वो तो मैं काफ़ी साल से कर रहा हूँ। वो गाड़ी है दो 200। एक JH 609। अबे नेट ही काम नहीं कर रहा है, तेरा नेट काम कर रहा है देख तो, नेट काम कर रहा है, कर रहा तो दे दे, वो दे रहा है, नेट काम नहीं कर रहा मेरा। देखो यहाँ पे एंट्री नहीं है, लेकिन अगर आपने 100 रुपया दे दिया पर गाड़ी, यहाँ पे देखो तो एंट्री है। क्या सिस्टम है भाई ये, पता नहीं। तो पहुँच चुके हैं अभी मसूरी, लिए जो स्टिल। तो ये अपना रूम बंक बेड है, 6 बेड का, 1 2 एक अंकल है, ये रहा अपना प्रियांशु भाव, हाई कर दो, मम्मी से बात कर रहा है मम्मी को भी हाई बोलो, हाई करने ये एक बेड, ये हम दोनों का है, ये पता नहीं कौन है, और लॉकर्स भी है प्रॉपर सबके अलग अलग, वॉशरूम भी कॉमन है। बाथरूम क्या दिखाऊं, हाँ बाथरूम भी दिखाते हैं, लॉकर्स बाथरूम भी दिखा देते गाइस। यहाँ पे शावर एरिया है, यहाँ पे आप बम धमाका कर सकते हो, यहाँ पे वॉश बेसिन है और ये रहा आपका बिहारी पहाड़ी नया नाम दिया मैंने, बिहारी पहाड़ी, वो नाम दिया है ये हम तो लोकल है, हम यहीं पैदा हुए, बिहारी पहाड़ी है तो ये मुझे नाम दिया, अब मैं नाम अडॉप्ट कर लिया, अब से जब भी पहाड़ आएंगे मेरा नाम हो जाएगा बिहारी पहाड़ी, ठीक है चलो भाई, खाना नहीं मिलेगा, खाना खाना है। ये देखो इसका भी सेम कवर, इसका भी सेम कवर, केस करो सब मंगा सकते हो, ठीक है। बहुत तगड़ा है, ग्लास बैग है और बहुत अच्छा है, पूरा ग्लास बैग है, टूटता नहीं है, काफ़ी अच्छा है भाई। लेट से वीडियो अपलोड किया था उसका, इसलिए थोड़ा प्रमोट कर दे रहा हूँ एक्स्ट्रा हाँ ये जो भी था वही दे दिया। ये है कैफेटेरिया यहाँ का, और ये देखो कॉरिडोर, इसके गेट अनलॉक नहीं, मतलब अनलॉक नहीं, और इसलिए पिप पिप कर रहा है। यहाँ से चढ़ के जाना है, और यहाँ पे कैफेटेरिया है, यहाँ पे आप ओपन बालकनी है। हाँ ये जो भी था वही दे दिया। ये है कैफेटेरिया यहाँ का, और ये देखो कॉरिडोर, इसके गेट अनलॉक नहीं, मतलब अनलॉक नहीं, और इसलिए पिप पिप कर रहा है। यहाँ से चढ़ के जाना है, और यहाँ पे कैफेटेरिया है, यहाँ पे आप ओपन बालकनी है।